आज हमारे पास हमारे वर्कशॉप पे i10 पुराने वाला मॉडल आया है। इसके अंदर हम लोगों को कुछ छोटे मोटे काम है। इसका फ्रंट का टाइम मेंबर जो कि रेडिएटर वगैरह जिस पे सपोर्ट पे टिकता है वो ब्रेक हो रखा है। इसके अंदर क्लच का काम है, कुछ छोटे मोटे और काम है और बम्पर इसका चेंज होना है। बाकी सारी चीज़ें करके आगे की वीडियो में हम आपको पूरा दिखाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कार्स मोटिव। आज हम हमारे वर्कशॉप पे आई है i10 पुराना वाला मॉडल है। इस गाड़ी के अंदर छोटी मोटी कुछ चीज़ें हैं और ये कंपनी गई थी थोड़े दिन पहले, उसके अंदर मिसिंग चल रहे थे, कुछ पार्ट्स उनको अवेलेबल नहीं हो पा रहे थे। तो कस्टमर ने हमसे बोला तो हमने उसको रेडी करने के लिए बुलाया है। गाड़ी को दिखाता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें हैं उसमें। ये वो गाड़ी है i10। इसके अंदर आगे का जो इसका टाइम मेंबर है ये टूटा हुआ है, जिसकी वजह से ये गाड़ी वाइब्रेशन बहुत करती थी। आप देख सकते हैं टाइम मेंबर ये ब्रेक हो रखा है और इसके अंदर क्लच प्लेटें हमने डाली हैं। क्लच बहुत हार्ड था इसका, जो हमने रिप्लेस कर दी हैं। अंदर आप देख सकते हैं नई डल गई। और छोटी मोटी चीज़ें हैं इस गाड़ी के अंदर, एक्सीलेटर पैडल वगैरह है। इसकी लाइट हमने बफिंग पे डाली है। अब ये गाड़ी रेडी हो जाएगी, उसके बाद फिर आपको वापस से इसको दिखाते हैं, चेक कराते हैं और फिर आप रिव्यू डालिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। फ्रेंड्स, ये गाड़ी हमारी रेडी हो गई है जो कि i10। इसके अंदर हमने फ्रंट बम्पर और इसका क्लच का काम और इसकी एक्सीलेटर वायर जो केबल थी वो चेंज करी और पूरी गाड़ी रबिंग करी है, एकदम हमने चमका दी गाड़ी को। और क्योंकि ये करीबन 13-14 साल पुरानी कार थी, मगर गाड़ी बिल्कुल एकदम फिट एंड फाइन हो गई है गाड़ी। और इसका पीछे का बम्पर भी हमने पेंट किया है और थोड़ा सा डैमेज हो रहा था, उसको हमने रिपेयर कर दिया, चेंज नहीं किया क्योंकि वो बम्पर ब्रेक नहीं था इसलिए। और इस गाड़ी के अंदर हमने हेडलाइट बफिंग करके इसमें एलईडी बल्ब्स लगा दिए, जिससे कि ये रोशनी बहुत अच्छी हो गई है। इसका स्टीयरिंग का कॉम्बिनेशन स्विच भी वो भी लीवर भी ख़राब था, जो हमने चेंज कर दिया उसके अंदर। और पीछे के व्हील के जो बेरिंग जो हब होते हैं वो भी हमने चेंज किए हैं, जिसकी वजह से वो साउंड आता था गाड़ी का हमिंग का, वो भी बंद हो गया। और इसका एक एयर फिल्टर का पाइप था, वो सब चेंज करके हमने गाड़ी रेडी कर दी। अब आप देख सकते हैं इसकी फ़ोटोज़ में, बहुत शानदार गाड़ी हो गई है ये। और फ़ोटोज़ इसकी सारी चारों तरफ की हैं गाड़ी। अभी हम कस्टमर से रिव्यू लेंगे कैसी चल रही है गाड़ी और उनको कैसा फ़ील हुआ, तो वो अपने हमारे यूट्यूब पे या फिर हमारे चैनल पे वो हमें रिव्यूज़ डालेंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर आपसे।